जो समोसा आज हर इंडियन गली में मिलता है, क्या आप जानते हो वो इंडिया में इन्वेंट नहीं हुआ था। समोसा का अर्ली वर्जन मिडिल ईस्ट और सेंट्रल एशिया से कनेक्टेड माना जाता है। वहां इसे संबूसक या सिमिलर नाम से जाना जाता था। ट्रेड रूट्स और ट्रैवलर्स के थ्रू ये डिश इंडिया तक पहुंची। पहले इसमें मीट, नट्स और स्पाइसेस भरे जाते थे, लेकिन इंडिया में आकर समोसा का असली देसी मेकओवर हुआ। आलू, मटर, मसाले, हरी चटनी और चाय के साथ। मतलब समोसा का ओरिजिन बाहर से कनेक्टेड हो सकता है, लेकिन उसकी रियल पॉपुलैरिटी और देसी आइडेंटिटी इंडिया ने बनाई। ये देखिए हमारे गांव के। अब बताओ, समोसा चाय के साथ सबसे अच्छा लगता है या चटनी के साथ? कमेंट करो।